बैगन। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। तो रुको जरा, सबर करो। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। ससुर सफेद कपड़ा। ऐसा मत करो मेरी जान। अच्छा अबे तू है कौन? तू खेलेगा फ्री फायर। हट बे। कौन है बे तू? बैगन। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? ये कहाँ फंस गया भाई मैं? टेक्नोलॉजिया टेक्नोलॉजिया। एक सेकंड, प्यारी समझ गई। भाई साहब ये किस लाइन में आ गए आप? बैगन। मुझे अपने घर जाना है।